हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बात करने जा रही हूँ डाबर हनी टच शुगर फ्री कप सिरप के बारे में। फ्रेंड्स, जो शुगर के पेशेंट होते हैं वो कई कप सिरप नहीं यूज़ कर सकते हैं। इस वजह से आज मैं शुगर फ्री कप सिरप के बारे में बात करने जा रही हूँ। फ्रेंड्स, ये पूरी तरह से आयुर्वेदिक मेडिसिन है, इसलिए आपको कोई इसके साइड इफ़ेक्ट भी देखने को नहीं मिलेंगे। तो अगर आपके गले में खराश रहती है, खांसी है, बलगम आ रहा है, तो आप इस सिरप का यूज़ कर सकते हैं। अगर इसके मार्केट प्राइस की बात करें तो ये लगभग आपको 115 रुपये के मार्केट प्राइस पे किसी भी मेडिकल स्टोर पर ईजिली मिल जाएगा। डोज की बारे में बात कर लेते हैं तो फ्रेंड्स, ये 10 ml दिन में 3 बार देने की सलाह दी जाती है। आप सुबह, दोपहर, शाम 3 बार 10-10 ml करके इसका यूज़ कर सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग।